कप नील खांसी के ऊपर काम करता है। सूखी खांसी, गीली खांसी और बलगम खांसी को ठीक करता है। ये गले की खराश और दर्द को भी कम करता है। इसे आप बच्चे से बुजुर्गों तक दे सकते हैं। ये शुगर फ्री कफ सिरप है। इसे आप शुगर पेशेंट को भी दे सकते हैं। इसमें अल्कोहल की मात्रा नहीं है। पीने के बाद नींद नहीं आती है। ये प्रोडक्ट आयुष मंत्रालय से आयुष प्रीमियम सर्टिफाइड है। इस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए आप कंपनी के ऑथराइज्ड डिस्ट्रीब्यूटर सेवन साहू से संपर्क कर सकते हैं। संपर्क नंबर 9669989322।